ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਮਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਅਬੇ harder yo I'm a rider। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एच गेमिंग चैनल में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप गन को शो इन लॉबी में कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, कलेक्शन में जाना है। कलेक्शन में जाने के बाद आपको सीधा वेपन पे जाना है। जाने के बाद आपको कोई भी एक गन स्किन लेनी है। आपको साइड में जैसे शो इन लॉबी दिख रहा है, आपको शो इन लॉबी पे क्लिक कर देना है। और जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हैं, ये हमारे शो इन लॉबी में आ चुकी है। इसलिए हमें ये वाला जो शो इन लॉबी है गन हमने कर चुके हैं। हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और हम आपको एक न्यू इवेंट बताने वाले हैं। ये जो आपके न्यू अपडेट आया है ना, ये वाला, कि आप ये वेपन तो वाउचर, ये कपड़े, ये वाले क्लॉथ्स, ये जो है ये सब आप ले सकते हैं। पर कुछ लोग की कंप्लेंट आ रही है कि ये जो है ये मैच खेलने पर नहीं मिल पा रहे हैं। देखो मैंने 3 क्लेम भी कर रखे हैं, पर ये आपको तभी मिलेंगे तब आप ये जो इसका जो हेलमेट है केक वाला, ये जो आप हेलमेट देख रहे हो केक वाला, अगर आप इसे पहन के मैच करोगे तो आपको तभी मिल पाएंगे, तभी ये आप इन्हें क्लेम कर पाएंगे। इसलिए तो इसे पहन के गेम खेलें। और ये जो है आपका, अब मैं आपको दिखाता हूँ आपका सेकंड जो है, ये जो आपका दो मैंने आपको सिंपली बता दिए हैं। और अगर आपको और कुछ पूछना हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल दें और हमारे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। और कल मैं आपको अपने स्क्वाड के साथ जो अपना डीओ होगा अपना एक, मैं उसके साथ आपको एक अपनी वीडियो दिखाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर